हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे इस वीडियो में। तो देखिए, स्लैब कास्टिंग का वर्क हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं। देखिए, स्लैब कुछ इस प्रकार के हैं। देखिए, इतना पूरा 2800 स्क्वायर फीट का एरिया है। देखिए, वहाँ से जो है ना कंक्रीट बन के आ रहे हैं। लोग देखते हैं। देखिए, इधर और छत की तैयारी हो रहे हैं आगे। देखते हैं। और इसके ऊपर भी है, देखिए, और एक छत है। देख सकते हैं। देखिए, ये होली टारगेट चल रहे हैं अभी। देखिए, और थोड़ा सा बचा है, 1-2 घंटा का काम है।